तो माशाल्लाह हमारा भी तैयार है अस्सलाम वालेकुम भैया हमें आधा किलो चिकन बना रहा हूँ आधा किलो की चिकन के लिए तो प्याज तो टमाटर लिए हैं टमाटर मेरे टिफ़ी से रोए थे और आजकल आपको पता है महंगाई का तो पहले से मैंने टमाटर लिए थे सौ रुपये के चार किलो मिले थे मैंने लगा के रख दिए थे अभी मेरे टिफ़्फ़्फ़ी से रोते हैं तो आधा किलो चिकन है पहले इसका मसाला बनाएंगे अक्सर लोग इस तरह कहते हैं पहले इसको ग्रैंड करके डाल देते हैं उस तरह तो मुझे लग रहा है कोई जैका नहीं आता सालन में मैं तो इसको काट के फिर इसका अपना तेल पे जो हल्की आँख में इसको फ्राई करूँगा फ्राई करके इसका मेरे इसको ग्रैंड करके फिर, करके फिर चिकन डाल के इसका मसाला बना लूँगा उस पर ये होता है चिकन में जैका भी आता है अच्छी अच्छी चिकन बनती है ये सादी चिकन बना रहे हैं उसके लिए ज़ीरे को मैं हल्का सा फ्राई कर लूँगा फ्राई हल्की आँख में आग देख सकते हो इस पर मैं हल्का सा इसको इस तरह करके ना कर लूँगा फिर बाद में इसको किरण करके इस सालन में डाल दूँगा सालन में ये होगा जैका आएगा इस पर अक्सर इस तरह ही डालना चाहिए इस पर क्या होता है जैका आता है सालन सही होता है देखो अभी हल्का हल्का रंग चेंज होने लगा ये देख सकते हो आप ये मैंने प्याज काट दिए दो दरमाने से देख सकते हैं जिस हंडी में डालते हैं देख सकते हो आप और आधा किलो चिकन धो के रख दिए और ज़ीरा साथ में रखा जब अब तो प्याज इसको डिलकी रखी हुई है मैंने इसको आग लगाऊंगा। आग लगाने के बाद फिर जो है तो तेल डाल के इसको हल्का सा फ्राई करूंगा। अब इस पर तेल डालने लगा हूँ मैं थोड़ा सा तेल डाला है इतना ज़्यादा नहीं है लोग थोड़ा सा तेल इस्तेमाल करते हैं ज़्यादा नहीं करते हैं और कोई होता है दाल चीनी गर्म मसाले डाल देते हैं हम लोग नहीं सादा सा जैसे आम खाना बनता है जैसे सादा बिल्कुल सादा खाना होता है बिल्कुल चिकन सादी चिकन बना रहे हैं हम लोग ये मैंने प्याज डाल दिए प्याज हल्के हल्के से मना बिर होने लगी हैं उसको हल्का बिरौन करके फिर टमाटर डालेंगे और जो है तो आग जो है मैंने बिल्कुल स्लो और जैसे नॉर्मल होती है इससे आग लगे रखी हुई है ना ज़्यादा तेज़ ना ज़्यादा कम उस पर क्या होगा आपका प्याज बिल्कुल सही गिरउंड भी होगा सही गल जाएगा अक्सर पहले किरण करके डाल देते हैं ना उस पर यह होता है तो माना प्याज की जो मिठास होती है और टमाटर की मिठास होती है वो तो फिर सालन में जायका नहीं आता है मैं तो इस तरह ही बनाता हूँ पहले हल्के से ब्रौन करके फिर टमाटर डाल के हल्का उसको डाल के थोड़ा पानी डाल के और जो है तो हल्का रख दे रख देता हूँ फिर बाद में जो इसको ग्रैंड करके फिर सालन चिकन उड़ा के हल्की मना बोल लेता हूँ आगे आके बताता हूँ आपको दो चम्मच नमाके इसमें मैंने ऐड कर लिया है डेढ़ चम्मच तक ज़ीरा है मैंने भून के है अभी आपके सामने वही अभी डालने लगा लगाऊँ एक चम्मच लाल मिर्च कश्मीरी जो होती है आप लोग मिर्च बिल्कुल कम खाते हैं उसके हिसाब से आप लोग अपने हिसाब से बना सकते हो जैसे डालना हो दो चम्मच डालते हैं जैसे खा आपने चाय वाले चमके तो क्या एक डाल सकते हो आप अपने मुताबिक से चटपटा खाना चाह रहे हो या किस तरह खाना चाह रहे हो मैं तो एक ही चम्मच डाल रहा हूँ ओ कम मैं बिल्कुल भेजी बिल्कुल कम करते हैं देख सकते हो प्याज हल्का हल्का फिर ऑन होने लग जाए फिर मैंने दो टमाटर काट के रख दिए इसको अभी डाल दूँगा फिर बाद में इसको गिरण करके फिर चिकन पुरी चिकन डाल देंगे प्याज को जो है ना मैं ज़्यादा लाल नहीं कर रहा हूँ नहीं तो सालन जो है तो काला काला सा मना इस तरह मना इसका लाल रंग लाल कलर हो जाएगा सालन का हल्का रख रहा हूँ जैसे हल्का वाइट तरह बना जैसे सालन होता है हम लोग इस तरह ही बनाते हैं जैसे मेरा तरीका है बनाने का आप इस तरह भी इन बना के देखो बाकी में देखा अच्छा लगेगा आप लोगों को पहले ग्रहण कर लेते हैं ना प्याज टमाटर तो फिर उसमें वाला ग्रेवी भी, भी ज़्यादा हो जाती है वो सालन में जो चहस होती है ना खाने वाली जैका होता है वो नहीं आता इसमें मैंने मसाले भी डाल दिए एक चम्मच अपना नमक एक चम्मच लाल मिर्च और एक चम्मच काला आधा चम्मच हल्दी का और डेढ़ चम्मच अपना जीरे का ये मैं डाल के मिक्स दे कर देता हूँ सारा मिक्स करके अभी भुंदली दे के इसको मैं फिर मुझे आपको बताता हूँ मैं आगे चलते इसको हल्की सी दे के अभी इसको मैं ढक देने लगा हूँ इसको पाँच मिनट के बाद मिलते हैं दो मिनट के बाद या पाँच मिनट के बाद इसको अब देख सकते हो चिकन का मसाला तैयार है इसको अभी ठंडा होने के लिए पाँच मिनट रखते हैं उसके बाद फिर इसको ग्रैंड करके फिर चिकन डाल देते हैं मैंने एक टुकड़ा अदरक तरक्का लिया है और तीन घड़ी या तो लहसन की और तो दो मिर्चें इसको मैं ग्रैंड करके डाल दूँ इस पर क्या होता है सालन में जयका अच्छा आता है टेस्ट अच्छा आता है क्यों हमारे पास अक्सर बाजार का मसाला नहीं होता है या गर्म मसाला नहीं होता है कहीं भी या दही नहीं होती है उसके मसाल तौर तो पर ये चीज़ें ले लो दो टमाटर प्याज और रहेगा अदरक और लहसुन और दो हरी मिर्ची और नमक मिर्च सादा जो घर का मसाला होता है बिल्कुल इस पर आपका क्या होगा सालन अच्छा बनेगा ज़ीरा लाजमी डालना है ज़ीरा ग्रैंड करके ज़ीरे में ये होता है जयका अच्छा आता है अक्सर होता है होता ना जैसे शाशी ले लिया मसाला ले लिया पकड़ ले लिया भाई जयके के लिए इस तरह नहीं आता वो होता है हाथ में जैसे आप सालन अच्छा बनाओगे उस तरह आपका जयका आएगा चीज़ें आम डलती हैं बनाने का तरीका होता है जिस तरह तरीके से बनाओ हर बंदा अपने तरीके से बनाता है मैं अपने हर अपने तरीके से बना रहा हूँ इसमें मैंने अदरक और दो हरी मिर्ची और तीन लहसन के टुकड़े थे अदरक का टुकड़ा था और मसाला बना के अभी इसमें ग्रहण करने लगा हूँ मशीन में माशाल्लाह देख सकते हो मशीन मसाला जो तैयार हो गया है जो ग्रहण किया है अभी आप देख सकते हो, हो गया बिल्कुल तो भी, भी तरीके से जैसे आप करना चाह रहा हूँ इससे पहले आप लोग कर देते ना वो जो है मज़ा नहीं देता मुझे तो मज़ा नहीं देता मैं इस तरह ही कर देता हूँ इस पर क्या तेल सब कुछ हल्का तेल डाला था बाकर में जब से भुनड़ी देंगे तेल ऐसे अजकज ऊपर ही आ जाएगा आप देख सकते हो मसाले हमने पहले डाले हुए थे फिर मैंने चिकन डाल दिया इसको अभी भुनड़ी दूंगा तकरीबन 10-15-20 मिनट को मैं अच्छी तरीके से इसको भुनड़ी दे जैसे चिकन का रंग चेंज हो जाए इसके अंदर जो होती है वो अभी मना हो जाए जैसे चिकन की अपनी आवाड़ होती है या खुशब होती है बुनड़ी जितनी ज़्यादा जा चिकन को भुनरी दोगे बुनड़ी भी इसको देनी है प्यार तरीके से जैसे बूटी टूटे नहीं और गोश्त है गोश्त को दमा के दे तो जितना गोश्त को ज़्यादा बुनड़ी दोगे उतना गोश्त जैक करता है देख सकते हो मैंने अपना बुनड़ी दे के चिकन गर्म चेंज हो गया अभी इसमें मैं थोड़ा सा गर्म मसाला डालने लगा हूँ मुझे थोड़ा सा मीठा मीठा लग रहा है मीठा मीठा इतना सही नहीं है सालन हो चटपटा चटपता हूँ थोड़ा हल्का सा ये देख सकते हैं बिल्कुल हल्का सा डाल रहा हूँ आखिर में इसको पाँच मिनट में ढक दे के रखूँगा दो मिनट के लिए जैसे इसका पानी खुशक होता है चिकन अपना पानी छुड़ता है ना जैसे खुश्क होता है फिर मिलते हैं आपको तो हमारा सालन भी प्यार है